मॉर्निंग विद पेंगोंग लेक। पेंगोंग लेक को अभी बाय बाय बोल के निकल रहे हैं कारगिल के लिए। पेंगोंग से कारगिल जाने के लिए पहले आपको पेंगोंग से बाहर निकलना पड़ेगा, दुर्बक पहुंचना पड़ेगा। दुर्बक पहुंचने के बाद आपको दो रास्ते मिलेंगे। एक जो है ले साइड जाएगा और ले से सीधा, मतलब ले वाला नहीं, एक रास्ता जाएगा नुब्रा गली तरफ, तो वो रास्ते पे नहीं जाना है। और दूसरा जाएगा ले तरफ, वो रास्ते पे जाना है। वहाँ पे आपको कारू मिलेगा। कारू जहाँ पे आएगा वहाँ से आपको राइट टर्न लेना है, तो आप कारगिल की तरफ चले जाओगे। तो हम दुर्बक पहुँचे, तो दुर्बक से हमको लेना है लेफ्ट। आर्मी की ट्रकें जब निकलती है तो आधा घंटा रुकना पड़ता है, क्योंकि ये सिंगल वे है, यहाँ से बाइक भी सामने से नहीं जा सकता। तो अभी आर्मी की ट्रक निकल रही है सारी। हम 15 मिनट से खड़े हैं, बहुत सारी ट्रक निकल चुकी है और भी आ रही है। पता नहीं ये कब ख़त्म होगी और हम चलेंगे। आए जा रही है, देखते हैं। Bye. Bye. Ini koy नहीं काम करता हमारे को प्लेट पे तो हम अपना स्टाफ में चले आते हैं। ये तो कब देख लेंगे और आप कभी पूरे में कोई लेने जाएंगे। ले सिटी से एयरपोर्ट 1 ही किलोमीटर के डिस्टेंस है। तो ये आपको दिख रहा होगा, ये ले का एयरपोर्ट है और सिटी यहीं पे एक ही किलोमीटर पीछे है। तो आप बाय प्लेन आते हो तो यहाँ पे आपको उतारेंगे और 1 ही किलोमीटर में आप सिटी के अंदर भी पहुँच जाओगे। अगर आपको घर से बाइक लेकर नहीं निकलना है तो यहाँ पे बाइक भी रेंट पे मिल जाएगा। वेलकम टू लद्दाख। कारगिल वाला रोड है। अभी ही हम ले से निकले ही है, 1-2 किलोमीटर ही हुआ है और वेलकम टू लद्दाख का शाइनिंग बोर्ड भी आ चुका है।
डिस्टेंस है 250 किलोमीटर। अगर आप लेह से कारगिल जाना चाहते हो तो आपको थोड़ा अर्ली मॉर्निंग निकलना पड़ेगा, क्योंकि रास्ता भी थोड़ा ऐसा ऊपर नीचे की तरफ डेंजर होता है। और ये बहुत ही प्यारा हमारा फ्लैग लहराते हुए और ये वो वाली जगह है जहाँ पे आर्मी के बहुत सारे सोल्जरों को श्रद्धांजलि दी गई है। हॉल ऑफ फ्रेम, जो भी आर्मी के जवान शहीद हुए थे उन सबको यहाँ पे श्रद्धांजलि दी गई थी। गोलगप्पे खाते निकलते हैं।
हाय। थैंक यू। फिर ना जाए आगे ना सबके लिए एक्स्ट्रा चाहिए। बाय। बाय। थैंक यू। बाय बाय। थैंक यू। लेह से कारगिल का रास्ता। झुंड जा रहा है, झुंड। अभी घड़ी में बजे 7:45, लेकिन नज़ारा देखिए, ये है कारगिल। पूरा वहाँ से शुरू होके ये पूरा कारगिल है। 8 बजने को आए, लेकिन यहाँ पे अभी तक मतलब उजाला ही उजाला है, अभी तक वो अंधेरा नहीं हुआ है। और हम 10-15 मिनट पहले होटल पे पहुँचे, फ्रेश वगैरह हुए और अभी घूमने निकले कारगिल। बहुत ही प्यारा नज़ारा है, बहुत ही प्यारा व्यू है।